हेलो भाई, मैं हदी हूँ। ये देखिए हमारे दीदिया ऊपर से बैठे थे और सारे दाने अकेले नहीं खाते हैं, कुकू करते हैं, मार ही खोलू। ये देखिए ऊपर ही बैठे हैं, ऊपर से कुकू आते कुकू जाओ बताता हूँ। ये देखिए हमारे कोटले ऊपर से उठते भी है, ऊपर से दो ऊपर ही छत। ये देखिए हमारे दो कबूतर, हमारी ये दो कबूतर है और ये हमारे सारे कबूतर है। ये है हमारा मुंगड़ा, माँ से मुंगी खाती है, मार खाने का, ऊपर से दाने भी मार खाए। ऊपर क्या हो गया, एरोप्लेन कहाँ से आ गया तेरी की, मुझे समझ नहीं आता ये एरोप्लेन कहाँ से आ गया। ऊपर से मार भी पता नहीं एरोप्लेन कहाँ से, वो एरोप्लेन चल गया और धीरे धीरे वो या मेरे पास कुछ बताता हूँ। ये देखिए हमारे तोते ऊपर से बैठते हैं, ऊपर से उठते भी हैं, मार भी खाते हैं। ऊपर से दाने भी पड़े और ये देखिए हमारे तोते ऊपर से मार भी खाते। हमारा ये पानी है, ऊपर से गंद भी है, सारा गंद है। ऊपर से ये मुझे भी मार खाते हैं, ऊपर से भी मार खाते हैं, ऊपर भी चलते हैं ऊपर। अभी मुरली ने अंडा भी नहीं दिया, थोड़ा सा अंडा भी नहीं दिया। हमारा अभी भी अंडा नहीं दिया। कितने अंडा दिया था अभी कितने भी नहीं अंडा दिया। हमने अभी और खाना था अंडा, अब और नहीं पड़ा। मैं अंडे की जगह में एक झूठा बना होगा, अंडे की जगह में। हाँ, उसके अंदर हम झूठा पकड़ लेंगे, उसको हम फ्रिज में रख के खाएंगे। है मुझे नहीं वो खाना झूठा, तुम खा लो सारा। हाँ।